not a game, it's a rich thing. एंड लास्ट में ये एग्जॉस्ट आता है। बिग साइज के टायर्स इंस्टॉल किए हैं। सो हेलो गाइस, स्टार्टिंग फ्रॉम दिस बाइक। As you can see, this is R15V4 and we are riding this bike from past 1.5 week, I think so. So here I am. हम इसका रिव्यू वीडियो शूट करने वाले हैं आज। Literally this bike is capturing a lot of reactions because हमने इसके स्टिकरिंग निकाल दी है and ये plain matte white है। So this is how you can see how it's pop cracks. The bike is cooking for 2 to 3 seconds and after that bike फोड़ रही है पटाखा। होप की वॉइस अच्छे से रिकॉर्ड हो पा रही होगी क्योंकि मुझे थोड़ी सी सर्दी हो रखी है एंड मैंने अपना माइक भी चेंज किया है। So hello guys, welcome back to another vlog. This is your friend Fazil here. Hope you all are doing great. So ये है हमारी R15V4 जो कि which belongs to my friend. So I am riding this vehicle from past 1 week. So जो भी modifications हमने की है उसके बारे में रिवील करने वाले हैं, उसकी कॉस्टिंग, उसके प्रोस एंड कॉस्ट, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में वीडियो को बताया था। So already you have heard that the sound of SC Project full system exhaust in R15V4. So पहले तो मैं इसकी आइडलिंग साउंड सुना दूंगा आपको। So this is the idling sound of SC Project exhaust free flow in R15V4. तो इजी वे में हमने इस पे SC Project फुल सिस्टम एग्जॉस्ट इंस्टॉल कर लिया है। यहाँ पर जो इनटेक का गाउज होता है, यहाँ अंदर से इसको वाल्व को जॉइन करना पड़ता है एंड फ्री फ्लो एग्जॉस्ट यहाँ तक आता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर एक जॉइंट है जहाँ पर हमने क्लैम्प्स लगाए हैं, स्प्रिंग्स। सो उसके बाद दूसरा वाला पार्ट आता है पाइप का एंड लास्ट में ये एग्जॉस्ट आता है। सो इजी टू इंस्टॉल है, प्लग एंड प्ले होता है एंड ओरिजिनल एग्जॉस्ट हमने कट करवाया नहीं है, वैसे ही रख लिया है। सो द कॉस्टिंग फॉर दिस बेंड पाइप इज़ 3500 एंड द कॉस्टिंग फॉर द एग्जॉस्ट SC Project इज़ 2500। सो ऐसे एग्जॉस्ट मार्केट में बहुत सारे मिल जाएंगे बट द साउंड इज़ डिफरेंट, इसमें ट्रबल नहीं है, ज़्यादा बेस आ रहा है जैसे कि आप सभी ने सुना है। तो दिस इज़ द बिगेस्ट मीन्स ए बिग मॉडिफिकेशन ऑन R15V4। अपार्ट फ्रॉम दिस हमने यहाँ पर बिग साइज़ के टायर्स इंस्टॉल किए हैं। यहाँ पर देख सकते हो आप हीरो ग्रिप का 120/70 R17 इंस्टॉल किया है सामने एंड द रेयर टायर इज़ 180/70 R17 सेम हीरो ग्रिप का। देख सकते हो द थिकनेस ऑफ द टायर कितना बड़ा है, मेरे हाथ से भी बड़ा है टायर। सो इसमें जैसे कि देख सकते हो R15V4 में यहाँ पर एल्यूमिनियम सिंगम है। सो कुछ प्रॉब्लम होने वाली नहीं है बिग टायर इंस्टॉल करने पर। इससे ज़्यादा बड़ा टायर भी आप इंस्टॉल कर सकते हो अपनी बाइक में। सो यहाँ साइड में सिंगम को कहीं पर भी नहीं लगेगा एंड अगर मैं बात करूँ कुछ परफॉर्मेंस की तो
बाइक की ब्रेकिंग बहुत ही ज़्यादा इन्हांस हो चुकी है एंड परफॉर्मेंस भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है एंड बाइक इज़ लुकिंग वेरी इंसेन. So talking about the mileage of the vehicle with this SC Project exhaust free flow and these two big tires, it is giving me around 41 किलोमीटर्स पर लीटर. सो बहुत ही अच्छा माइलेज आ रहा है अपनी बाइक में. अभी दिस इज़ द टायर. हमने यहाँ पर सारे स्टिकर्स रिमूव कर दिए बाइक के, जो भी ग्राफिक आते हैं यहाँ पर R1 ये सॉरी यामाहा लिखा हुआ है. सो हमने यहाँ पर R6 लिखवाया था. सो एक साइड का फट चुका है तो दोनों साइड से भी निकाल दिए. सो स्टिकरिंग पे थोड़ा सा काम अभी बाकी है. ओवरऑल बाइक का परफॉर्मेंस, बाइक के लुक्स बहुत इंसेन लग रही है. बाइक बहुत ही एग्रेसिव लुक दे रही है. सो डू कमेंट डाउन बिलो इफ़ यू हैव एनी क्वेरीज रिलेटेड टू दिस मॉडिफिकेशन के टायर साइज़ कैसे होगा, कैसे करवाया, कहाँ से करवाया, व्हाट आर द टायरिंग कॉस्टिंग ऑफ द टायर्स एंड माइलेज पे इफेक्ट हुआ है क्या. जैसे कि मैंने आप सभी को बताया माइलेज पे तो थोड़ा सा इफेक्ट होगा एंड आफ्टर ऑल दिस मॉडिफिकेशन इट इज़ गिविंग मी अराउंड 41 किलोमीटर्स पर लीटर. सो होप के वीडियो अच्छा लगा होगा एंड इफ़ यू वांट मोर वीडियोस ऑन द R1Y4 डू कमेंट डाउन. हम इसकी टॉप एंड स्पीड जो भी आपको चाहिए होगा सभी पोस्ट करेंगे. सो थैंक यू फॉर ट्यूनिंग टू FG व्लॉग. मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग एंड मॉडिफाइंग व्लॉग के साथ. टिल देन राइड विद फन एंड विद ऑल सेफ्टी केयर्स.